मूवीज में आखिर साउंड इफेक्ट्स कैसे बनाए जाते हैं, जानकर आपका रिएक्शन कुछ ऐसा होगा। नंबर 1, मैंने ये कभी नहीं सोचा था कि इसमें हॉर्स के दौड़ने की जो आवाज होती है वह हॉर्स की असली आवाज होती नहीं है, वो तो कोकोनट को कुछ इस प्रकार पटकने की आवाज होती है। नंबर 2, आपने माइनक्राफ्ट गेम को कभी ना कभी जरूर खेला होगा। आपने ऐसे चलने की आवाज तो जरूर सुनी होगी, लेकिन आपको क्या पता है ये चलने की आवाज आखिर ऐसे बनाई जाती है। नंबर 3, मैं ये शर्त लगाता हूँ कि आपको मूवीज में डायनासोर से ज्यादा डायनासोर की आवाज से डर लगता होगा। डायनासोर की आवाज बनाने के लिए हाउलर मंकी की आवाज, लायंस के दौड़ने की आवाज और लिपट की आवाज जैसे कई जानवरों की आवाज को मिलाकर उन्हें एडिट कर उससे भी ज्यादा खतरनाक डायनासोर की आवाज बनाई जाती है। भी हमें डायनासोर की आवाज इसमें इतनी डरावनी लगती है।